हे दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? आई होप सब बढ़िया ही होंगे एंड आई होप आप लोग अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल बढ़िया ही कर रहे होंगे, जो भी कर रहे होंगे एंड अच्छा ही कर रहे होंगे। तो ये वीडियो मैं ऐसे ही, मैं सोच रहा था, कभी एक दिन मेरे मन के अंदर थॉट आया कि मेरे को यार ऐसे इंग्लिश में ना बोलना चाहिए, कम से कम 5 से 7 मिनट की वीडियो अपने को बनानी है इंग्लिश में। एंड अभी तो फिलहाल मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, बट इंग्लिश में जब हम बोलेंगे तो मैं आपको बोल दूंगा कि हाँ, मैं इंग्लिश में बोलने वाला हूँ। बिकॉज पीपल इन बिल्ट हैव देयर मेंटेलिटी दैट वाई वुड इंडियन पीपल स्पीक इंग्लिश, आर नेशनल लैंग्वेजेस हिंदी और समथिंग लाइक दैट। और जो मेरी पहले वाली फेस कैम वीडियो थी वो ऑलमोस्ट 1 ईयर यानी कि 1 साल पहले आई थी, एंड इतना ज़्यादा टाइम होने के बाद जो है मेरा फेस देखो कुछ ऐसा सा हो चुका है। एंड यहाँ पर कोई भी फिल्टर नहीं लगाया है, आपको बता दूँ मैं, कोई भी फिल्टर नहीं लगाया है गोरा होने का, बस वो जस्ट लाइट आ रही है यहाँ से। अच्छा दोस्तों, तो मैं इसको शुरू करने वाला हूँ, मैं अभी जो है ना टाइमर लगाने वाला हूँ थोड़ी देर के लिए, उसके बाद हम लोग देखते हैं कि मैं कैसी इंग्लिश बोलता हूँ। और जो भी जनरल चीज़ें होंगी मैं वही बोलूँगा, लाइक क्या चल रहा है ज़िंदगी में, लाइक किसी टॉपिक के ऊपर बात होगा या फिर ऐसा कुछ आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। एंड जितने भी आप लोगों में से न्यू हैं वो लोग यार सब्सक्राइब तो कर ही लेना, बिकॉज इस वीडियो में आप लोगों को ऐसा टूटी-फूटी इंग्लिश सुनने को शायद मिले। एंड भले ही आप लोग मेरे पे हंस रहे हो, लेकिन मेरा ये फर्स्ट टाइम है कि मैं लाइक इंग्लिश बोल रहा हूँ ऐसे फेस कैम के साथ, वो भी वीडियो बनाकर। पहले क्या करता था मैं शीशे के सामने बोलता था या फिर कभी कभी वीडियो भी रिकॉर्ड कर देता था, बट यूट्यूब पे अपलोड नहीं करता था। बट ये वीडियो मैं यूट्यूब पर अपलोड करूँगा। तो वेलकम बैक टू माई चैनल एंड टूडे एंड इन दिस वीडियो वी विल लर्न दैट हाउ टू स्पीक इंग्लिश इन जस्ट 5 or 10 minutes। बिकॉज इन इंडिया पीपल थॉट दैट why you say English, because why would you speak English, don't be so hero while speaking English, because their mentality in we speak English. So but guys, I thought that this is not fair, because yaar when you speak English you build a little bit confidence, like now I am speaking English even though I stuck in between while speaking English, but when you practically make video and speak English in front of your face and you will record video, then you will realize that how much difficult English speaking is. And see guys, I am not telling that English speaking is much more better than Hindi, no, I am not telling that, but try to understand guys, because if you are teenagers, then you also have to speak English. Because guys, the people who say that English speaking is not compulsory in our nation, so I would like to notice you that in all over India, almost leave 1-2 states like Punjab, Haryana or something like that, but in major states job interviews are taken in English only. And if you couldn't speak English in front of them, then you feel ashamed in front of them. Because guys, in India, I know this country is India, but try to understand guys, because this is India. Firstly, what happened when you have taken birth, you see many of the people speaking Hindi, Kannad, Tamil, Haryanvi, Punjabi, etc. But 5-10% only people are present in India who speak English. First day, what happened? When you try to speak English, people will see you and tell you, what are you doing? Don't be so over smart. You are like a small brat or something. Okay. In that case, ignore people and move forward. As compared to before, I'll stuck much more. Because guys, problem was that because from the starting, we had not even little bit speak English. And the case is that, like, if we speak English
एंड व्हाई वी स्पीक हिंदी कंटिन्यूसली, बिकॉज इफ यू आर टॉकिंग टू समवन द अनदर पीपल सेड दैट हेलो कैसे हो तुम, एंड द माइंड एंड द थॉट प्रोसेस इज स्टार्टिंग गोइंग ऑन दैट वॉट ही सेड एंड वॉट द अदर पीपल इज सेइंग you'll convert his meaning in Hindi in your mind, in your thought process. You do that, then you easily speak Hindi. But in English case, it is totally different. I tell you guys what happened. When he'll ask you, और भाई कैसा है हाल चाल, बढ़िया तेरे. Now in your mind, what will come that? Firstly, you listen that people, then you thought process that Hindi sentence you'll convert to English, then you then you speak. Always remember guys, when you speak English, not like me, but I am just trying, this is my first time, as I said before, although it is good for speaking English that you are using modern words for speaking English, but you use simple words in English sentences, then you'll easily learn English. So I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी. एंड यार ये वाली वीडियो तो कुछ ज़्यादा ही क्रिंज थी. एंड यार इन सब की यार इज्जत है ये जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ, इस वीडियोस में गाइज आप लोग प्लीज़ भी नुक्स बिल्कुल मत निकालना. मैंने आज पहले ही आप लोगों को कह दिया कि मेरा फर्स्ट टाइम था, मैंने ऐसे फेस किया, मैं फर्स्ट टाइम ऐसे अपने आप से बात करिए बेसिकली, क्योंकि आप लोग लाइव तो नहीं देख रहे कि मैं बगल में चैट आ रहा है और मैं चैट पढ़ रहा हूँ, ऐसा तो नहीं है. लेकिन करेंगे, किसी दिन लाइव भी करेंगे अच्छे तरीके से. जितने भी लोग आपको लिटरली इस दुनिया में कहते हैं कि इंग्लिश मत बोलो, इंग्लिश बोलने से क्या हो जाएगा, उनको इग्नोर मारो आप. मैं लिटरली बता रहा हूँ, लोग आप लोगों को बोलेंगे ही बोलेंगे कि आप इंग्लिश मत बोलो, इंग्लिश क्यों बोलता है, ज़्यादा हीरो बन रहा है, ब्रिटिश वाला आ गया क्या सीन देर में, ऐसा ऐसा सीन होगा. बट उन सब लोगों को इग्नोर कर लो, सब लोगों को. ऑल दो आप लोगों के पेरेंट्स जो है वो सपोर्ट करेंगे जितना मेरे को पता है इंग्लिश बोलने पे, लेकिन जो फ्रेंड्स हैं, जो अदर पीपल हैं, स्ट्रेंजर्स हैं, वो लोग आप लोगों को सपोर्ट कभी भी नहीं करेंगे. आप लोगों को अंदर से होगा ना, कोई भी काम को अगर आप लोगों को अंदर से होगा ना कि अंदर से आप लोगों को इंग्लिश बोलना है, तो आप लोग उसको कर ही लोगे कैसे ना कैसे करके. ठीक है गाइस, इस वीडियो को यहीं पर ही एंड कर लेते हैं एंड मिलते हैं आप लोगों को अगले वीडियो में. तब तक के लिए गुड बाय, सेफ रहें, सतर्क रहें.